तो आप लोग करते क्या है, किसी भी पॉइंट में आप लोग जो माइक होता है उसका BNC कनेक्टर में लगा देते हैं, ठीक है, जो कि आप बहुत गलत करते हैं। इस कारण होता क्या है, आपका आवाज़ तो आता है लेकिन वो प्लेबैक जब हम देखते हैं तो उसमें रिकॉर्डिंग नहीं होता है। हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं CCTV का माइक प्रॉब्लम के बारे में। जैसे कि आपके CCTV में आवाज़ नहीं आ रहा है और कई बार क्या होता है, आवाज़ भी आ रहा है लेकिन वो रिकॉर्डिंग नहीं हो पाता। जनरली केसेस में होता क्या है कि आपका जो CCTV में आवाज़ तो आता है, आप आवाज़ सुन सकते हैं, लेकिन जब हम उसको प्लेबैक करते हैं तो उसमें से साउंड गायब रहता है, साउंड उसमें रिकॉर्ड नहीं हुआ रहता है। तो इसका क्या रीज़न है, सारा कुछ आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूं, एकदम सिंपल और इजी तरीके में आपको समझाने वाला हूं। तो हे गाइस, मेरा नाम है अनीस एंड यू आर वॉचिंग सोलंकी जी टेक्निकल। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है CCTV का माइक और इसका वायरिंग मैं आपको सबसे पहले बता देता हूं। ये है प्लस का, पॉजिटिव का, ये है किसका, नेगेटिव का। तो इससे आपको पावर देना है और ये वाला जो टर्मिनल है ये माइक का है, ये वाला जो टर्मिनल मिलता है ये माइक के लिए काम आता है। तो ये रहा इसका वायरिंग का प्रोसेस। अगर आपका वायरिंग सही है उसके बाद भी आपके CCTV में आवाज़ नहीं आ रहा है या आवाज़ तो आ रहा है बट आपका रिकॉर्डिंग नहीं हो रहा है जब आप उसको प्लेबैक करके देख रहे हैं, तो ऐसा क्यों होता है प्रॉब्लम। और ये बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है, ये ज़रा सा माइनर मिस्टेक के कारण से ये हो जाता है। तो चलिए अब मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये है CP प्लस का 8 चैनल का DVR और ये है माइक। माइक में जनरली 3 वायर होता है, 2 होता है पावर के लिए और 1 होता है आपके ऑडियो के लिए। जैसे कि मैंने आपको बताया है, रेड होता है पावर के लिए, प्लस के लिए, ब्लैक होता है माइनस के लिए और ये वाला जो वो होता है ये साउंड के लिए होता है। तो जनरली आप लोग मिस्टेक करते क्या हो, मैं आपको वो बताता हूँ। देखिए इसमें नंबरिंग लिखा हुआ है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे नंबरिंग लिखा होता है। देखिए हाँ, ये है 1, ये है 2, ये है 3, ये है 4, ये है 5, ये है 6, ये है 7 और ये है 8। और आप देख सकते हैं इसमें आपको ऑडियो कितना मिलता है, एक मिलता है ऑडियो इन और एक मिलता है आपको ऑडियो आउट। यानी कि ये जो DVR है ये कितना ऑडियो सपोर्ट करता है, ओनली 1 ऑडियो सपोर्ट करता है। तो आप लोग करते क्या है, किसी भी पॉइंट में आप लोग जो माइक होता है उसका BNC कनेक्टर में लगा देते हैं, ठीक है, जो कि आप बहुत गलत करते हैं। इस कारण होता क्या है, आपका आवाज़ तो आता है लेकिन वो प्लेबैक जब हम देखते हैं तो उसमें रिकॉर्डिंग नहीं होता है। जब भी आप ये माइक को लगाएंगे तो आप कौन से नंबर के आपको BNC कनेक्टर में लगाना है मैं आपको वो बता देता हूँ। हमेशा पहले नंबर में आपको लगाना है। पहले नंबर में लगाना इस कारण है क्योंकि ये वाला जो DVR है वो एक माइक सपोर्ट करता है, तो आपको पहले में लगाना है। कुछ DVR में 4 माइक सपोर्ट करता है, तो आप 1 में लगा सकते हैं, 2 में लगा सकते हैं, 3 में लगा सकते हैं और 4 में लगा सकते हैं। जितना आपका DVR माइक सपोर्ट करता है, जैसे 1 करता है तो आपको हमेशा BNC कनेक्टर का फर्स्ट नंबर में ही लगाना है। 2 करता है तो आप 1 और 2 में लगा सकते हैं, 4 करता है तो 1 2 3 4 में लगा सकते हैं। जनरली क्या होता है, एक माइक का आपको इनपुट और आउटपुट मिलता है। जनरली DVR में आपको एक माइक्रोफोन का सपोर्ट दिया जाता है। तो आप जब भी लगाएंगे तो आपको हमेशा पहले नंबर वाले में ही लगाना है। इसके बाद से जो प्रॉब्लम आता है कि आवाज़ नहीं आ रहा है या आवाज़ तो आता है लेकिन जब हम उसको देखते हैं प्लेबैक करके तो उसमें से आवाज़ गायब हो जाता है, तो वो प्रॉब्लम अब से नहीं होगा। तो दोस्तों आज का वीडियो बस यही था। आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप मेरे को इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको यहाँ पे दे दिया हूँ मैं। और आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप इंस्टाग्राम में मेरे को डायरेक्ट मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो आज का वीडियो बस यही था दोस्तों। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो प्लीज़ एक लाइक, एक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इंस्टाग्राम में फॉलो कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय बाय, टेक केयर।